और कुटी हुई मिर्च डालेंगे इसमें, हाफ टी स्पून। बस ये मसाला जाएगा, इससे मैरिनेशन होगा। अब फिर हम इसको दम लगाएंगे। अब हम इसको अच्छे से मैरिनेशन करेंगे। आपके पास टाइम है तो आप इसको आधा घंटे के लिए मैरिनेट करके रख दीजिएगा। मैं इसको जस्ट अभी पतीले में डालकर दम लगा दूंगी ताकि बहुत अच्छे तरीके से पक जाएगा ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रोस्ट को मैंने दम लगा लिया है। ये हमने आपको मैरिनेशन करते हुए दिखाया था। इसमें अदरक लहसुन और नमक डालकर, सोया सॉस डालकर हमने इसको मैरिनेशन कर दिया था। ये मेरे पास 1 कप कॉर्नफ्लावर है। इसमें थोड़ा सा हम जर्दे का रंग ऐड करेंगे, जो है कि आधा स्पून काली मिर्च का पाउडर। नमक वगैरह हमने उसमें डाल दिया था। पहले हम इसमें कोट करेंगे, फिर उसके बाद ये मेरे पास पापे हैं। 4 अदद पापे लिया था। अच्छे से हमने इसको क्रश कर लिया है, क्रम्स बना लिए हैं। ये देखें। चलें अब हम इसको एक एक पीस उठाएंगे और ये इस तरह से कोट करते जाएंगे। बहुत अच्छी तरीके से इसको कोट करेंगे।